काई हर्बल्स कॉफ कोल्ड एंड फीवर टैबलेट्स। आजकल के मौसम में बीमारियां कब दस्तक दे देती हैं, पता भी नहीं चलता। इसीलिए पेश है काई हर्बल्स कॉफ कोल्ड एंड फीवर टैबलेट्स। इसके प्राकृतिक तत्व जैसे कि गिलोय, अदरक, तुलसी, दालचीनी, काली मिर्च, आंवला और हल्दी न सिर्फ सर्दी, खांसी और बुखार को दूर करते हैं, बल्कि वायरल, बैक्टीरियल और फंगल इन्फेक्शंस को भी नष्ट करते हैं और आपकी इम्यूनिटी को बूस्ट करते हैं। गिलोय, वायरल इन्फेक्शंस का सुरक्षा कवच। अदरक, विषाक्तों को नष्ट करने वाले एंटीऑक्सीडेंट्स का खजाना। तुलसी, श्वेत रक्त कोशिकाओं को बढ़ाने और शरीर की रक्षा करने में महारथी। हल्दी, प्राकृतिक एंटी इंफ्लेमेटरी गुणों से भरपूर। सिर्फ 1 या 2 टैबलेट दिन में 2 बार लें और इम्यूनिटी को मजबूत बनाएं। पाएं ये शानदार प्रोडक्ट ट्रस्टेड थर्ड पार्टी मैन्युफैक्चरर काई हर्बल्स से।